जॉन डियर वर्सेस महिंद्रा ट्रैक्टर। हाँ, तो जिनको जॉन डियर पसंद है वो लाइक करो और जिनको महिंद्रा ट्रैक्टर पसंद है वो सब्सक्राइब करो। जॉन डियर आया 1837 में, वही महिंद्रा ट्रैक्टर आया 1962 में। एक पॉइंट जॉन डियर को। महिंद्रा ट्रैक्टर की टॉप स्पीड है 29 किलोमीटर, वही जॉन डियर की टॉप स्पीड है 32 किलोमीटर। चलिए एक पॉइंट फिर से जॉन डियर को। जॉन डियर की प्राइस शुरू होती है 5 लाख से, वही महिंद्रा ट्रैक्टर की भी 5 लाख से। चलिए एक एक पॉइंट दोनों को। महिंद्रा ट्रैक्टर का इंजन आता है 2730 सीसी और जॉन डियर का इंजन आता है 2900 सीसी। महिंद्रा ट्रैक्टर इंडिया में नंबर 1 ट्रैक्टर है, वहीं जॉन डियर 5वें नंबर पर। ये पॉइंट दोनों को। वैसे आपको कौन सा ट्रैक्टर पसंद है कमेंट में बताएं।